मित्रों नमस्कार। थर्ड आई एंड सोल यूट्यूब चैनल से मैं प्रोफेसर अरविंद नाथ तिवारी बोल रहा हूँ। मित्रों, इस चैनल पर आप सभी का हार्दिक अभिनंदन और स्वागत है। एक नए साधक हैं, वो बहुत दिन से मेरे पास व्हाट्सएप कर रहे हैं कि गुरुजी ये बताइए कि ध्यान के दौरान जो आवाज़ आती है वो आवाज़ कहाँ से आती है। जबकि मैं अपना अन्य वीडियो भी उनको दिखा चुका हूँ, बता चुका हूँ कि ये जो आवाज़ अगर बाएं तरफ आवे तो समझिए वो झूठ भी हो सकती है, सही भी हो सकती है, लेकिन दाहिने की तरफ कान की तरफ अगर आवाज़ आती है तो वो सही होती है। इसके विषय में मैं बता चुका हूँ, कुछ समझा चुका हूँ, फिर भी कुछ और मेरे पास जो जानकारी है उसके बाद भी मैसेज किए हुए हैं कि ना कृपया एक बार और विधिवत वीडियो थोड़ा डालिए। अच्छा ठीक है भाई। तो उसी संदर्भ में यह वीडियो है कि जो ध्यान के दौरान जो आवाज़ आती है वो सही आवाज़ होती है कि झूठ आवाज़ होती है, कैसी आवाज़ होती है, कौन उस कहाँ किस प्रेरणा से मिलती है। आइए इसी सब पर आज का काफ़ी ये महत्वपूर्ण वीडियो है। और बात अगर आपको अच्छा लगे, बढ़िया लगे तो चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट करना नहीं भूलिएगा। मित्रों, यह जान लीजिए, भीतर की आवाज़ जो आती है ध्यान के दौरान, चाहे पूजा के दौरान या ऐसे भी कहीं भी एकांत जगह में आप बैठे हैं, किसी मनोरम जगह पर बैठे हुए हैं, किसी तीर्थ धाम बैठे हुए हैं, नदी, झील, तालाब, यहाँ काफी पीसफुल स्थान है जहाँ केवल प्रकृति मौजूद है, कोई कोलाहल नहीं है, कोई भागम भाग नहीं है। अगर वहां बैठे हैं और जब एकांत होते हैं तो उस एकांत के दौरान भी भीतर से कई आवाजें आती हैं, कई बातें आती हैं। अब रहा कि किसको यह एहसास होता है और किसको नहीं होता है। अब किसको नहीं होता है उसका कारण यह है, जान लीजिए, कि जो व्यक्ति जितना दुनियादारी में लिप्त है, अपने कार्य में लिप्त है, उसी में खो गया है, उसी सक्रियता में वो सक्रिय हो चुका है, अपने अस्तित्व को भुला दिया है। वह अंतःकरण और ईश्वर परमात्मा के प्रति कम समय देता है। केवल मंदिर को देखा, प्रणाम कर लिया, बैठा, पूजा के नाम पर फूल अक्षत चंदन चढ़ा दिया, अगरबत्ती दिखा दिया, भागे, चला, ऑफिस का टाइम हो गया, व्यवसाय का टाइम हो गया, चलो भागो, तो उसका ध्यान कम जाता है। ऐसा बात नहीं कि ध्यान नहीं जाता है। जब कोई काम करने जाता है तो आवाज भीतर से ये उसको लगता है कि ये काम करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। सबके प्रति, संसार में जितने लोग हैं, जितने जीव हैं, सबके प्रति यह अनुभूति होती है। अब रहा कि इस फीलिंग को जो पकड़ लिया, इस अनुभव को जो जान लिया और इस अनुभव में जो सिद्धस्थ हो गया, सिद्धस्थ मतलब सिद्धि प्राप्त कर लिया, वो समझ गया कि बस यह आवाज है, तो वही उसको सिद्धि मिल जाती है, सिद्धस्थ हो जाता है। तो ये आवाज है कैसी? ये तो प्रश्न उठता है ना भाई कि सबके साथ है, सबके साथ ये घटना घटित होती है, तो फिर आवाज है किस चीज की आवाज है? कई पंथों ने अपने अपने हिसाब से इसकी व्याख्या की है। ऐसा नहीं है कि केवल हमारे सनातन धर्म में ही ये बात है, हिंदू धर्म में ही बात है, बुद्ध में, बौद्ध धर्म में, जैन धर्म में, इस्लाम में, क्रिश्चियनिटी में, यहूदियों के बीच में, सब के बीच में ये फीलिंग होती है। और मुसलमान भाइयों ने कहा जब अपना जाप ध्यान करते हैं तो उनको जो आवाज मिलती है वो कहते हैं इस चीज को कि अल्लाह की आवाज है, रूह की आवाज है, रूह की आवाज है, आत्मा की आवाज है। रूह मतलब वो आत्मा, परमात्मा, भगवान को मानते हैं जैसा, लेकिन ये बात है। और हम लोग के हिंदुओं के साथ सनातन में हम लोग जब अंतःकरण से आवाज उठती है तो हम लोग कहते हैं कि आत्मा की आवाज है। और ये सही भी है कि आत्मा को जब आप डिफाइन कीजिएगा
तो वही आत्मा परमात्मा हो जाती है। फिर आत्मा परमात्मा में कोई भेद नहीं रह जाती है। आत्मा परमात्मा में तब तक व्यक्ति भेद मानता है कि जब तक आदमी आत्मा को पूर्ण रूप से नहीं जानता है। यह एक अलग विषय है, विषांतर नहीं होना चाहता। और कमेंट करने वाले जो होंगे थोड़ा इस चीज को समझेंगे। कभी कभी अनर्गल और प्रलाप कमेंट करके अपना बुद्धि खराब कर लेते हैं। तो जो अंतःकरण से आवाज आती है, यह अंतःकरण से आवाज कब आती है? सबके पास तो अंतःकरण है। तो अंतःकरण के से आवाज तब आएगी कि ज्यों ज्यों आप सांसारिक चीजों से अलग हट करके अध्यात्म की रुचि, मानव कल्याण, विश्व कल्याण और जगत कल्याण के विषय में जब आप सोचना कीजिएगा। हम लोग का अध्यात्म या दुनिया का कोई भी धर्म जो है, पंथ जो है, ये नहीं कहता कि आप अपना काम धंधा छोड़ दीजिए, व्यवसाय छोड़ दीजिए। कीजिए, जितना निष्ठा से उसको करते हैं उतना ही निष्ठा से अध्यात्म में भी उतरिए। इक्वल आप चल सकते हैं। दोनों कार्य को अलग अलग रखिए और दोनों जब जरूरत पड़े तो दोनों का अनुभव लीजिए। तो यही जो है, जो मोह माया तृष्णा द्वेष अहंकार से जो ऊपर व्यक्ति उठ जाता है, तो उसकी अंतःकरण से आवाज जो निकलती है वो चौकस होकर के निकलती है और दाहिने कान की तरफ वो आवाज पहुंचती है। और जो आधा संसार इधर में है, मोह माया में भी लिपटा हुआ है, अंतःकरण को भी जगाना चाह रहा है और अंतःकरण से मोह माया हट नहीं रही है। अंतःकरण जागृत हो रहा है, मोह माया भी रह रही है थोड़ी थोड़ी। तो वो जो है अंतःकरण सही कहेगा प्रश्न, लेकिन जैसे ही कहना चाहेगा मोह माया जो है उस पर अपना झूठा एक लेबल लगा देती है और बाएं कान तक आवाज पहुंचा देती है कि सुन लो। तो इसीलिए कहा गया कि बाएं कान से जो आवाज आती है वो झूठ हो जाती है। अंतःकरण की आवाज चली थी दाहिने की तरफ, लेकिन मोह माया जो है, मन है, जो माया जो घेरती है, जैसे ही उस पर अपनी चादर फैलाती है, डालती है, तो उजाला ढक जाता है। जैसे लाइट आप जला दीजिए, प्रकाश जला दीजिए और बॉल को फोड़ दीजिए तो क्या होगा? अंधेरा होगा। या दीप नहीं जले, कम तेल डालिए, बुता जाएगा। ऐसे ही इस तरह की कुछ घटना है। अगर आपके अंतःकरण जगह है और उससे जो ज्यादा मोह माया का लेवल है, तो आपके अंतःकरण की आवाज को मोह माया ढक देगी और अपनी झूठी बात आपके कान तक पहुंचा देगी। यही ध्यान के दौरान घटित होती है घटना। तो दोनों तरफ से आवाज आती है, दाएं तरफ से भी आवाज आती है और दाहिनी तरफ से आवाज आती है। इसीलिए हमारे यहाँ साधु संतों ने कहा, ज्ञानी पुरुषों ने कहा कि जो दाहिने कान से आवे उसको सही मानिए, बाएं कान से जो है वो झूठ भी हो सकती है, सही भी हो सकती है, परफेक्ट नहीं है, जान लीजिए। तो जितने आप अपने आत्मा को निर्लिप्सा से ऊपर, अब लिप्सा से ऊपर रखिएगा, मोह माया तृष्णा से ऊपर रखिएगा, सम कहने का अर्थ है कि सम स्थिति में अगर रहिएगा तो उतना ही आपकी भीतर से जो आवाज आएगी वो सही आवाज होगी। और ये जान लीजिए, जब कोई काम करने जाइएगा तो उस समय आवाज आएगी, या पूछिएगा आंख बंद करके, मैं ये काम करूं कि नहीं करूं, ये काम झूठा होगा कि सही होगा, इस काम में घाटा लगेगा कि नफा होगा, तो आवाज आएगी, उत्तर मिलेगी। या किसी का प्रश्न है, कोई आपसे पूछना चाह रहा है, पूछिएगा उस प्रश्न से संबंधित, तो आपको आवाज जवाब मिलेगी। हम लोग के साथ भी ऐसा होता है, घटित होती है। हम लोगों ने अपने पूरे जीवन में अनुभव किया है, वही शेयर कर रहे हैं इस चीज को। और उम्मीद है कि जो साधक हैं, नए साधक के जो प्रश्न किए थे, नाम मैं भूल रहा हूँ, उनको इस बात से संतुष्टि मिलेगी। और अगर नहीं मिलती है तो भाई तो फिर आप अपना देखिए, समझिए, दुनिया बहुत लंबी चौड़ी है, किसी अच्छे गुरु को खोजिए जिससे आप संतुष्ट हो जाए। मैं जो हूँ ज्यादा नहीं कर सकता हूँ, लेकिन मैं वही बात बोलता हूँ कि मेरी जो अनुभव होती है खुद की, मैं वही शेयर करता हूँ। तो जितना, कहने का अर्थ है कि जितना अंतःकरण को शुद्ध रखिएगा उतना ही आपके विचार शुद्ध होंगे, आपकी भावना शुद्ध होगी। तो उम्मीद है कि आप मेरे बात से संतुष्ट हुए होंगे। तो चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट करना नहीं भूलिएगा।
जय माँ गायत्री, हर हर महादेव, जय बजरंगबली, जय हिंद, जय भारत।